है। देखो ये वो दाना डाल रहा है, चूटर दाना डाल रहा है। कमरे में बात ये बिल्ली ये डाल रहा है। ये देखो तीतर को दे रहा है पानी, मेरा तीतर से डर गया है ये। ठीक है, ये रे मुर्गा मुर्गी। पिजन देखो कितने प्यारे प्यारे पिजन है हमारे। एक ये रे दो कबूतर। ये माशाल्लाह इतने सारे ब्लैक कलर के बैठे हैं। ये रे सारे ब्लैक कलर के पिंजरा है हमारा। आपको भी अंदर जाके क्या पता दिखाऊं मैं। अंदर ताला लगा हुआ है, चाबी छोटे भाई के पास है, वो छोटा भाई गया घूमने। ये देखो ये ऊपर अंदर बच्चे दे रखे कबूतरों ने, ये बच्चों पे बैठे हैं। नीचे बच्चा बैठा हुआ है। दूसरा खुडे के भी दिखाता हूँ, इधर दूसरे पिंजरे के भी दिखाता हूँ। साले पिंजरे में देखो ऊपरे बैठे हैं। ये देखो उड़ रहे हैं। ये देखकर ये देखो गौर से देखो, ये देखो सारे कबूतर हैं हमारे।